तरीका जां आइडिया आया, किसी ने तुहानूं कहा सी कि उत्थे बजुर्ग जिहड़े हैगे ने उह चाहुंदे ने इह चीज़ इत्थे अधूरी हैगी है, चलो मालिश बजुर्गां दी करांगे जाके तां हो सकदी थोड़े रिलैक्स होण। माइनस ते 4 डिग्री दे विच ना जिहड़ा टैंपरेचर आ चला जांदा कई वारी ठंड नाल ना ब्लड जिहड़ा हैगा ठंडा होण लगदा, जिहदे करके हार्ट अटैक होण दे ज़्यादा चांसिस आ। ते साडे बजुर्ग साडियां बीबियां साडे परिवार ने इह जिहड़े ठंड दे विच सड़कां दे विच बैठे ने, ते मैं अपनी उम्र दे विच पहली बार देखिया होना कि साडे परिवार जिहड़े पंजाबी परिवार सड़क ते बैठे होण, ते साडा दिल मतलब उदों ही कहण लग गया भी असीं जा के उन्हां दी आपदे हत्थी असीं उन्हां दे लत्तां दीआं मालशां शरीर दी मालशां करांगे तां कि उन्हां नूं किसे तरहां दी कोई बीमारी फेस ना करनी पवे। जिहड़ा समान हैगा तुसीं आप खरीद के लै के आए इस काम वास्ते वी धरने ते जाणा? ਅਸੀਂ ਸਪੈਸ਼ਲ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਇਹ ਮੋਦੀ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਗੋਦੀ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਵੀ, ਆਹ ਦੇਖ ਲਓ ਹਜੇ ਤਾਂ ਆਹ ਆਇਆ ਵਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਟਾਈਮ ਰੋਕੇ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਲੈਂਟਰ ਪੈ ਜਾਣੇ ਆ ਪੱਕੇ। ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਪਹਿਲਾਂ ਹਾਰਟ ਅਟੈਕ ਨਾਲ ਮੌਤ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ, ਅਤੇ ਇਹ ਜੋ ਬਲੱਡ ਠੰਡਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮਾਲਸ ਕਰਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਥਕਾਵਟ ਆ ਜਿਹੜੀ ਸਰੀਰ ਦੀ ਉਹ ਸਾਰੀ ਲੈ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਧਰਨੇ ਦੀ ਹੋਰ ਤਸਵੀਰ ਦਿਖਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਹੀ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਮਸਾਜ ਤੇਲ ਮਾਲਿਸ਼ ਦੀ ਸੇਵਾ, ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਜਿਵੇਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਹਰ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਲੋਕ ਮਾਰੇ ਚੱਲ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਆਪਣਾ ਯੋਗਦਾਨ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਸਾਡੀ ਵੀ ਇਹਦਾ ਸੇਵਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ। ਕੁਛ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸੋਚਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਬਸ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਰਾਮਦਾਇਕ ਨਾਲ ਹੋ ਰਹਿ ਸਕਦੇ। ਹੁਣ ਵੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਇੱਥੇ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਇਹ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਮਸਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਧਰਨੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਉਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਛ ਝਲਕੀਆਂ ਦਿਖਾ ਦਈਏ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਮਸ਼ੀਨ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਮਸ਼ੀਨ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਮਸਾਜ ਜੋ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਨੌਜਵਾਨ ਕਿ ਜੋ ਧਰਨੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਸਾਜ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਵੀ ਕਿਸੇ ਪੱਖੋਂ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਜਿਵੇਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਘਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਪੈਰ ਨੱਪ ਹੀ ਦਿੰਦਾ, ਕੋਈ ਪੋਤੇ ਪੈਰ ਨੱਪ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਬੱਚੇ ਪੈਰ ਨੱਪ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਧਰਨੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ। ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਹਰ ਕੋਈ ਵਿਅਕਤੀ ਇਹੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਸੇਵਾ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਛ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪੈ ਜਾਵੇ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾਈਏ ਜ਼ਰੂਰ। ਪਰ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਆਪ ਮੁਹਾਰੇ ਚੱਲ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨਾਲ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੂਬਰੂ ਕਰਾਉਣਾ ਔਰ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਕਿ ਇਹ ਆਇਆ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈਡੀਆ। ਕੋਈ ਪਿੱਛੇ ਪੀਜੇ ਦਾ ਲੰਗਰ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਵੀ ਦਿਖਾਇਆ ਸੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਲੰਗਰ ਹੈਗਾ ਸੀ ਫਰੂਟੀਆਂ ਦਾ ਲੰਗਰ ਸੀ, ਹਰ ਕਿਸਮ ਦਾ ਲੰਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ। ਇੱਕ ਵੀਰ ਨੇ ਹੋਰ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਕੋਲਡ ਡਰਿੰਕ ਦਾ ਵੀ ਲੰਗਰ ਲਗਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੰਗਰ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਮਿਲੂਗਾ। ਆਪਾਂ ਉਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਉਪਰਾਲਾ ਆਇਆ ਕਿਵੇਂ। ਨੌਜਵਾਨ, ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ? ਉਮੇਸ਼ ਛਾਬੜਾ ਜੀ। ਕਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਤਰੀਕਾ ਜਾਂ ਆਈਡੀਆ ਆਇਆ? ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਉੱਥੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਇੱਥੇ ਅਧੂਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਚਲੋ ਮਾਲਿਸ਼ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਕਰਾਂਗੇ ਜਾ ਕੇ ਤਾਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਰਿਲੈਕਸ ਹੋਣ? ਵੀਰ ਜੀ, ਸਾਡੀ ਨਾ ਟੀਮ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਲੰਟੀਅਰ ਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਅ ਜੀ ਮਾਈਨਸ ਤੇ 4 ਡਿਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਆ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਠੰਡ ਨਾਲ ਨਾ ਬਲੱਡ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਠੰਡਾ ਹੋਣ ਲੱਗਦਾ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਹਾਰਟ ਅਟੈਕ ਹੋਣ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਂਸਿਸ ਆ। ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸਾਡੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਠੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਪਰਿਵਾਰ ਸੜਕ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਣ, ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਮਤਲਬ ਉਦੋਂ ਹੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਦੇ ਹੱਥੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੱਤਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਲਸ਼ਾਂ ਸਰੀਰ ਦੀ ਮਾਲਸ਼ਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਫੇਸ ਨਾ ਕਰਨੀ ਪਵੇ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਵੇਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਪੀਜੇ ਦਾ ਲੰਗਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਮੀਡੀਆ ਬੋਲ ਪੈਂਦਾ, ਗੋਦੀ ਮੀਡੀਆ ਬੋਲਦਾ, ਭਗਤ ਬੜੇ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆ ਕੇ ਆਈ ਟੀ ਸੈੱਲ ਵਾਲੇ ਕਿ ਇਹ ਕਿਸਾਨ ਹੈ ਪੀਜਾ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾ ਲੈਂਦਾ। ਫਿਰ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਹੈ ਇੱਥੇ ਡਿਸ਼ਾਂ ਵੀ ਲਾਈ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਟਰਾਲੀ ਦੇ, ਹੁਣ ਸੜਨਗੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮਸਾਜ ਤਾਂ ਲਗਾਇਆ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਸੜ ਕਿਉਂ ਰਹੇ ਨੇ ਦੇਖ ਕੇ? ਭਾਅ ਜੀ ਪਤਾ ਕੀ ਚੱਕਰ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਵੀ ਅੰਧ ਭਗਤੀ, ਇਹ ਅੰਧੀ ਅੰਧ ਭਗਤੀ ਕਰਦੇ ਆ ਮੋਦੀ ਦੀ, ਇਹ ਮੋਦੀ ਦੇ ਅੰਨੇ ਭਗਤ ਆ, ਮੋਦੀ ਛਿੱਕ ਮਾਰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਕਰ ਪੈਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਡੈਡੀ ਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਚੜ ਜੇ ਨਾ ਇਹ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਮੋਦੀ ਛਿੱਕ ਮਾਰ ਜੂਗਾ ਬੜੀ ਬੜੀ ਫਿਕਰ ਹੋਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਮੋਦੀ ਦੇ ਭਗਤ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮ ਆਪਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਮੋਦੀ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੇ ਅੱਜ ਕੀ ਕੀਤਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਮੋਦੀ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾੜਾ ਵੀ ਦੇਖਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚੰਗਾ ਕਹਿਣਾ, ਚੰਗੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਚਲੋ ਕੀ ਚੰਗਾ ਕਹਿਣਾ, ਚੰਗਾ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਜੋ ਕੀਤਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਪਤਾ। ਸੋ ਜੋ ਅੱਜ ਸਾਡਾ ਹਾਲ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦਾ, ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਜੋ ਹਾਲ ਆ, ਅਸੀਂ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਪਤਾ ਲੱਗ ਹੀ ਗਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿ ਮੋਦੀ ਦੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਲੱਛਣ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਬਿਠਾਤਾ, ਅੰਨਦਾਤੇ ਨੂੰ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਬਿਠਾਤਾ, ਇਦੋਂ ਮਾੜਾ ਸਮਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਵਾਸਤੇ। ਗੋਦੀ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਗੋਦੀ ਮੀਡੀਆ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਪੀਜ਼ਾ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਜੋ ਮੈਦਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਕਿਸਾਨ ਦੇ ਖੇਤੋਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਜੋ ਮੈਦਾ ਹੈਗਾ ਵੀ ਕਿਸਾਨੀ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਹੀ ਪੀਜ਼ੇ ਖਾਂਦੇ ਨੇ।
जिस तरह गल् कर लगे हुए हैं कि किसान यही कर सकता भी कह देंगे कि किसान जरा पेंटा नहीं पा सकता, यह लगता अपने धोती कुत्ते जी देखना चाहते हैं। भाजी पता की चक्कर आ, जे गोदी मीडिया के लोग ने ना वो साड़िया पेंटा तो उन्होंने फिक्र ता वा क्योंकि उन्होंने जो फंडिंग जी है जी पार्टियां तो फंडिंग जी है मीडिया में जाती है पैसा जाता वो फिर जो उन्होंने बोली हैगी उही बोलते हैं। अं तो धन्यवाद ताडा करते हैं तुसी रब वर्गे बन के अज रब का रूप सानू कहना है। अं तो भी किसी चीज़ की कमी नहीं हुई इतने इस जरा धरना इतने किसी चीज़ की कमी नहीं हुई मसाजा हो गई पीजे के लंगर हो गए पर मैं इस चीज़ के ना पूरे के पूरे हिस्से के हिस्सा सब तो व्डा गिणदा जिन्होंने अज आ के मीडिया के चाहे वह सोशल मीडिया राही चाहे प्रिंट मीडिया राही लोगों तक साड़ी आवाज़ पहुँचाई आ कि जिहड़ा गोदी मीडिया टोटली बकाऊ आ 101% ये जो मोदी कहिंदा आ उही बोलदे आ इन्हां नूं किसानां दे दुख तक दर्द तक कोई मतलब नहीं। अज मेरे हिसाब नाल लगभग सानू 20 दिन हो गए होने आ भी जिहड़े इत्थे धरने दे बैठे ठंड इन्नी आ कोई फर्क नहीं पैंदा मोदी दा एक भी रिएक्शन नहीं आया तुसीं देख लो सड़कां ते सारे बैठे ने कोई रिएक्शन नहीं कोई गल्लबात नहीं कोई फिक्र नहीं हैगा बस वह कहिंदा जी भी जो मैं कीता उह सही कीता। इन्हां दे भगत भी इही कहिंदे आ कहिंदे जो कीता सही कीता असीं कहा भी जे 25 रुपए किलो आटा मिलदा जे कल नूं 250 मिलू कहिंदे खा लांगे इसे तो ही कहना कहते खा लांगे। मैं क्या भी जेड़ा दो नंबर का पैसा हैगा शायद थोड़े कोले होगा साढ़े को नहीं हैगा साढ़े को मेहनत किरत कमाई का असं जो माड़ा मोटा खाने उनके दसवंध करते हैं वो सेवा करते हैं तो आ सेवा थोड़े सामने दिख रही है। अज वीरे मैं मसाजर लाए हुए ने आ वाइब्रेटर मेरे हाथ के पूरी की पूरी बॉडी में रिलैक्स करता इंदे नाल की आ ब्लड जिहड़ा हैगा वह पतला हो जाता बॉडी जिहड़ी हैगी उस हीट ऑब्जर्व हुंदी आ जिंदे नाल जिहड़े जिहड़ी ठंडे ब्लड की बीमारियां जिहड़ी लगदी जिवें हार्ट अटैक हुंदे आ उहदे चांस घट जांदे आ। सो बजुर्ग आए ने वेख तुसीं वेख रहे हो बहुत चिर तो तुसीं खड़े हो वेखदे पए हो किद्दां हत्थां नाल साडे मुंडे मालिशां कर रहे आ बॉडी की मसाज कर रहे आ लत्तां की मसाज कर रहे आ वाइब्रेटर चल रहा एक आ साडे कोले पिया आ इहदे नाल पिठ की मसाज हुंदी आ पूरी बॉडी की मसाज हुंदी आ पूरा समान तुहाडे कोल हैगा पूरा पूरा तैयारी नाल आए आ जी पूरा। अच्छा किन्ने नौजवान है जो समान है तुम आप खरीद के लैके आए इस काम वास्ते भी धरने से जाना है असं स्पैशल इन्हें वास्ते लैके आए हैं। अं मोदी मीडिया में भी कहना चाहते हैं गोदी मीडिया में भी आह देख लो हजे तो आया वा जे तुम होर थोड़ा टाइम रोके मेरे हिसाब से इतने लेंटर पै जाने पक्के क्योंकि जो हालात ने सरकारां दे सरकार नूं इदां लगदा भाई शायद कोई नहीं थोड़ा टाइम होर आ उठ के चले जाणगे पर उन्हां नूं ये नहीं पता ये जिहड़े पंजाबी ने यह गल वढ़ाउणा पसंद करते पर गल निमणा नहीं पसंद करते थले अपना सिर झुकाउणा पसंद नहीं करते सिर वढ़ाउणा पसंद करते हैं जा नहीं सकते असीं इत्थों हुण लगता भी जो ट्रैक्टर ट्रालियां खड़ियां पिंड नाल जाण जाणगियां भी आ चार ट्रालियां छड्ड गया पिंड आ चार ट्रालियां छड्ड गया पिंड थोड़ा टाइम होर रुक रहो भाई तुहानूं ट्रालियां दिखणियां नहीं इत्थे पक्का ही टेंट लग जाणा पक्का ही ऐन पूरा लेंटर वांगू पैणा लोक पता ही नहीं लगणा रोड आ ए लगना भी पंजाब बस गया इतने ये दिल्ली वाले फिक्र पैना शुरू हो जाना भी इतने कित स्टेट का नाम ही ना चेंज करना पै जाए दिल्ली की जगह पंजाब हो जानी है जिहड़े हिसाब नाल हालात ने लगता भी सारी चीज़ा मौजूद ने इतने लंगर भी मिलता पाया पिछे देखा एक बीबी कहती हम किसी मशीन भी ले आनी है कपड़े सीन वाली इतने ही कपड़े भी सीख देने बस लगता कि इटा की लड़ रहेगी इटा के प्लस की मैं क्या थोड़े दिन तक होर देख लियो जिहड़े हिसाब नाल समा लगता पाया जिन्हें मजदूर यूनियन मिस्त्री यूनियन ने जिहड़े हैगे ने ये भी तैयारियां खिंची जांदे आ मैनूं हलवाइयां दा भी फोन आया कहिंदा वीरे असीं भी उत्थे जाके सेवा पाउणी आ जिन्ने दिन कहोगे उन्ने दिन लावांगे मैं क्या जिहड़े हिसाब नाल कल नूं टैक्सी यूनियन वाले आ रहे आ फिर हलवाई यूनियन आ रही आ फिर मजदूर मिस्त्री यूनियन आ रहा मैनूं दसो किहड़ी यूनियन इदां दी जिहड़ी इत्थे नहीं पहुंचदी मिस्त्री कहिंदा वी असीं भी सेवा करनी फिर उन्होंने भाई नेवां पटनियां शुरू कर देनियां नाल दी नाल उन्होंने कहना असीं तां इत्थे घर नूं कहांगे जदों तेरा दिल कीता दस दईए तां बैठे आ आराम नाल इत्थे भाजी कोई कमी नहीं हैगी। अज जदों इत्थे हत्थी मालिशां कर रहे सी ना बजुर्गों ने उन्हां दे दिलों एक आवाज़ निकली कहिंदे जी संपूर्ण हो गया धरना साडा भी एक चीज़ की कमी खड़दी सी कि मशीनां नाल ओह गल नहीं बनती जो हत्थां नाल बनती कहिंदे सानूं अज इह फील हो रहा असीं आपदे घर च ही बैठे हां कितें बाहर नहीं बैठे। ਭਾਈ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਮਾਰਾ ਸ਼੍ਰੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਆਪਦੀ ਕਿੱਤ ਕਮਾਈ ਚੋਂ ਪੈਸੇ ਦੀ ਲੈ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਧਰਨੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾ ਦੇਣੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹ ਵੀਰ ਜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵਿਰਾਸਤ ਆ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂਆਂ ਪੀਰਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ 'ਚ ਝਲਕਦੀ ਆ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਲੇ ਦਾਲੇ ਦੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਰ ਸਟੇਟਾਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਆ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਉਹ ਨਸ਼ੇੜੀ ਕਰਤਾ ਅਸੀਂ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਆ ਕੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਉਹ ਨਸ਼ੇੜੀ ਆ ਜਾਂ ਕੀ ਆ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਆ ਜਾਂ ਸੇਵਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਈ ਆ ਉਰੇ ਆ ਕੇ ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਲੈਕਸ ਜ਼ਰੂਰ ਫੀਲ ਕਰਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸੇਵਾ ਔਰ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਕਈ ਸੜਦੇ ਵੀ ਪਏ ਨੇ ਕਈ ਸੜ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਕੋਲ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਆ ਕਿਵੇਂ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਫੰਡਿੰਗ ਕੌਣ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਇੱਥੇ ਲੰਗਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸਮਾਨ ਆ ਰਿਹਾ ਪੀਜੀ ਆ ਰਿਹਾ ਫੰਡਿੰਗ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਵੀ ਫੰਡਿੰਗ ਕੌਣ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਫੰਡ
उन्होंने आप समझ लेना चाहिए भी साडा बाबा गुरु नानक देव जी सानू जिहड़ी फंडिंग आ ना वह दे गए सी 20 रुपये की उही यह फंडिंग है जिहड़ी चलती है सानू जो समझण भी कितों बाहरों फंडिंग आ रही है बाहरों नहीं है साडे बाबा नानक की फंडिंग आ उही सानू हो रही है उन्होंने जिहड़े ये लंगर ने चलते उही चला रहे हैं। तो दूजी गल मैं कहना भी जिहड़े लोग कहिंदे सी भी ये बड़ियां बड़ियां गड्डियां लैके आउंदे आ जां बड़े बड़े ट्रैक्टर आउंदे आ किसान नहीं हो सकते होर नहीं मैं उन्होंने कहना चाहुंदा कदे पंजाब साडे कोल आके देखियो तुहानूं फिर असीं दस्सांगे भी असीं कौन आ। तो पंजाबी ने ये अणखी लोग ने तो हुण सानूं होर भी फख्र महसूस है भी जिहड़ा साडे नाल हरियाणा यूपी आ राजस्थान आ वो सारियां स्टेटां आके खड़ गईआं ने असीं उन्हां दा धन्नवाद भी करदे आ। पर हुण जिस हिसाब नाल इत्थे मेले लगे हुए ने सानूं नहीं लगता भी जे मोदी ने यह कानून ने वापस भी लै ले तो मैनू नहीं लगता भी एक महीना बाद भी इतों लोग उठ के चले जाए। जिमें नौजवान ने गल की है कि जिम्मे इन्होंने फोन आ देने भी हलवाई भी आने तैयार ने मजदूर भी आने तैयार ने जो कल मिस्त्री आ गए कहेंगे असं योगदान पाना फिर नहीं वो तो हूँ इतने मैं थोड़ू दस देना भी जेडे इन्होंने आ सड़क के आले दुआले जगह छड़िया ने वो जे इन्हें होर इतने 15-20 दिन लाते असं अपने मकान पा लेने उरिया के तो उन्होंने कहेंगे भी आज हूँ असं पक्के मकान पा ले आज कढ़ लो हूँ सानू इतों मिस्त्री भी आ जाएंगे पिछे। हाँ ये साड़िया जमीन दबण फिरते असं इन्हों की दिल्ली दब लैनी आके तो नहीं सानू इतों जान नहीं देंगे इन्हों असल इन्हों पता नहीं भी पंजाब है कि बॉर्डर का एरिया होने करके साढ़े उत्ते थोड़ा नशा बाड़ता थोड़ा सानू डराई जाते भी बॉर्डर का एरिया फलाने थों तो अटैक होजू धिमके थों तो होजू पंजाबी लोग ने भी पाकिस्तान भी तो पंजाब ही है जिहड़ा साढ़े पंजाब चों ही इन्होंने तोड़िया तो साढ़े पंजाब चों ही हरियाणा तोड़िया साढ़े पंजाब चों हिमाचल तोड़िया उत्तराखंड साढ़े पंजाब चों तोड़िया सानू मतलब साडा पंजाब सी सानू एक छोटा जिहा सूबा बनाता इन्होंने फिर भी देखा भी असीं छोटा सूबा बनाता तो हुण असीं इन्हां नूं कवर कर लांगे पर यह देख के लगता भी इन्हां ते कवर ये छोटा सूबा भी कवर नहीं होना है अणखी खड़ी हो गए छोटा पंजाब हरियाणा कट्टिया गया तो भी पूरी अणख चुका के इत्थे आके बैठे ने अणखी जिहड़ी पंजाब दी अणख है वह दुनिया भर के कितें नहीं लुकी हैगी जिहड़ा साडा यूथ है वह तकरीबन अद्धा क बाहर बैठा है जिहड़ी फंडिंग की गल करते फलाना साडा जिहड़ा यूथ बाहर यूथ भी प्रोटेस्ट कर रहा पूरा योगदान दे रहा एनआरआई वीर भी वह तो जिहड़े एनआरआई वीर ने साडे वह तो जिहड़ियां इन्हां दियां अंबैसियां सी इंडियन अंबैसियां सी उन्हां दे मूहरे उन्होंने लिजा के अपने ट्रैक्टर खड़ा दिते ने ते वो पूरा प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो ये नहीं लगता है मोदी इनू हूँ असल में इनू ये नहीं पता लगता भी मैं कानून वापस लवा या ना लवा असल में का जिहड़ी सरकार वो मोदी नहीं चला रहा मोदी के पिछे होर कंपनियां चला रही ने मोदी एक सिर्फ उन्हों का असं समझते रहे भी हुण तक ये चौकीदार क्यों कहता असल में अपने आप को सही साबित करता कि चौकीदार ही है चौकीदार हैगा है अडानी अंबानिया का उन्होंने शायद नहीं पता अडानी अंबानिया भी पंजाब है कि वह सिर्फ देखते थी भी पंजाब दे विच जिहड़ी फसल की पैदावार आ जां उत्थे सब्जी हुंदी है उहदे ते मलोपली अपनी बनाउणी चाहुंदा सी क्योंकि 13 जिहड़ी साडी जीडीपी है उहदे विच 12.6% साडा किसानी का योगदान पैंदा इह उहनूं मनप हड़पना चाहुंदा सी उह असीं कदे भी नहीं होण देवांगे। देखो सवाल है कि फंडिंग दी गल हुंदी है गोदी मीडिया कहिंदा कि फंडिंग कौन करदा है कोई कहिंदा बाहरों कर रिहा फंडिंग की जवाब है फंडिंग उत्ते जे जवाब देना होवे गोदी मीडिया नूं की जवाब दोंगे? साडा पंजाब दे विच इन्नी दलेरी आ साडे पंजाबियां च इन्नी दलेरी है ना असीं बूंद बूंद ना घड़ा भरना जाणदे आ फंडिंग करनी तां बहुत दूर दी गल आ सानू कनेडा अमरीका तो फोन आंदे असीं लख डालर इकट्ठा कीता पिआ भेज दिंदे आ आ हुण ही सवेर दी गल आ वीर जी कहिंदे मैं आपदे घरों घरों 13 क्विंटल चौल भर के लिआंदे घरों एक हुंदा ना बाहरों कितों खरीद के लै गए ने घरों कहिंदे 13 क्विंटल चौल भर के लिआंदे अज 20 दिन हो गए आ उह चौल उवें दे उवें ही पए आ हत्थ भी नहीं लागे देखे हुण तुसीं आपे हिसाब ला लो भी लोग इन्ना क देई जांदे आ कल्ला पंजाब छड्डो दिल्ली वाले आ के इत्थे सेवा करी जांदे आ हरियाणे वाले आ के सेवा कर रहे आ राजस्थान वाले आ के इत्थे सेवा कर रहे इक मुंडा साडे कोल बैठा आ बैठा मुंडा महाराष्ट्र तों आया हजूर साहब तों आया मुंडा है कहिंदा मैं इत्थे सेवा करनी आ मुंडा बैठा मसाज करदा पिआ हुण दसो इस बंदे दा की लैणा इहदे कोई जमीन नहीं कोई जायदाद नहीं पर फिर भी आया सेवा करन वास्ते दिल दे विच इक रूह वसदी आ साडा बाबा नानक प्यार दी परिभाषा दे गया ठीक है वंड के खाण दी परिभाषा दे गया साडे 20 रुपये जिहड़े आए है ना वो साडी सब तो वड्डी फंडिंग आ रही गल गड्डियां कारां दी इह कहिंदे महंगीआं गड्डियां कित्थों आईआं मोदी ने थोड़ा टाइम होर लाता मैनूं लगदा हैलीकाप्टर उतरे ने इत्थे थोड़े टाइम नूं। मैं नौजवान भी गल करांगा कहां से आए आप पंजाबी समझते हो? नहीं हिंदी। हुजूर साहब नांदेड़। आप क्या करने हो यहां पे? आंदोलन के लिए आया हूं। किसने आपको बताया कि यह आंदोलन चल रहा है? वैसे तो पूरी दुनिया को पता है आपको किसने यहाँ पे बुलाया कि आप खुद आए हो? खुद आया हूँ। क्या क्यों आए हो यहाँ पे? क्या कारण है? क्या आपको लगा यहाँ पे आके? मुझे ये लगा कि सबको मिलना चाहिए, सबके पास खेती है, सबको मिलना चाहिए, सबके पास खेती है और हम अकेले नहीं सबने आना चाहिए आंदोलन में, तभी अपने को इंसाफ मिल सकता है।
क्या अलग लिखा यहाँ पे दिखा है? आंदोलन महाराष्ट्र में भी होते होंगे, अलग अलग जगह आते, यहाँ पे अलग क्या दिखाई दिया? यहाँ पे अलग बोले तो यहाँ पे हरियाणा, पंजाब, हर जगह से लोग आ रहे हैं, यूपी, बिहार, गुजरात, महाराष्ट्र से भी लोग आए, बहुत सारे राजस्थान से भी आए हैं। इसलिए सब लोगों ने यहीं पे आना चाहिए, क्योंकि यहीं पे सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, दिल्ली है, यहीं पे सब लोग आ जाएंगे ना, तो सबको लगेगा कि यहीं पे लोग सब आ जाएंगे तो मोदी को कुछ लगेगा कि सब पब्लिक अपने पे भड़का हुआ है। मतलब ये सेवा करने के लिए किसने बोला आपको? कैसे पता चला कि यहाँ के लोग सेवा कर रहे हैं, आपने योगदान डालना है? कैसे, किसने बोला आपको? क्योंकि मैं हुजूर साहब नांदेड़ में भी बहुत सेवा करता हूँ, लंगर वगैरह, जूते रखना, बता गुरुद्वारा यहाँ पे है आपका, सबको, इसलिए सब मुझे पता है सेवा का। आपको पता है भी गुरुद्वारे में जैसे लोग सेवा करने आते हैं? हाँ, मुझे सब पता है, क्योंकि मेरे सब दोस्त सिख गुरुद्वारे में ही रहते हैं। जो तुम देखिए भी तस्वीर, एक मसाज जो हैगा, एक नौजवान जो हैगे ने इत्थे आए ने, ये सारिया मशीनां जो तुम देखिया ने, हुण ये खुद अपने जड़े पैसे की खरीद के लैके आए ने, जेब चो कित कमाई की लैके आए ने, जो कहते फंडिंग कितों होंगी है, ये देखो फंडिंग कितों होंगी है, आपके पैसे जेब च लैके आए ने। एक तस्वीर तुम असं होर भी दिखा दें कि जिस तरह तुम देख रहे हो कि नौजवान जो ने मालिश करते हैं, कि जिम्मे बजुर्ग कहें पे असी कि जे इतने हत्थों मालिश मिल जाती है तो थोड़ा होर वधिया होगा, नौजवान उपराला कर रहे हैं, कितना तुम्हें लग रहा? बहुत वधिया लग रहा, बहुत वधिया उपराला, ठंड का टाइम आ, उहदे नाल काफ़ी लोग पहला हार्ट अटैक नाल मौत हो चुकी आ, तो ये जो ब्लड ठंडा हो जाता मालिश करा के उहदे नाल बड़ा फायदा हो रहा, थकावट जिहड़ी शरीर दी सारी लै जांदी आ। जे तुसीं देखिए कि लगातार ही कोई ना कोई व्यक्ति अपना योगदान पा रहा, चाहे किसी भी तरीके नाल पा रहा, पर जिहड़े लोग कहते हैं कि फंडिंग कित्थों हुंदी है, गुरु नानक, श्री गुरु नानक देव जी ने 20 रुपये लंगर शुरू किया, जो कि 550 साल तो लगातार चलता आ रहा, तो सदियों तक ही है जो लंगर चलता आऊगा। भगत तो गोदी मीडिया जरूर देख लवे तस्वीर, फिर बाद चो तुम मच्छा लगदिया ने, बाद चो कहने हो कि किसान पिज्जा भी खाता है, बाद चो कहने हो कि डिशा भी लग गई ने, फिर कहने फूटिया लंगर भी लग गया, हुण ये भी लंगर एक देख लो, ये भी सेवा करना आए ने इत्थे, मसाज खोलता बजुर्गों वास्ते, जिस तरह कड़ाके की ठंड पै रही है उसनों लैके नौजवान इत्थे आ गए ने। लगातार साडे नाल जुड़े रहो, वीडियो शेयर कर देना, क्योंकि हर किसानी संघर्ष की खबर तुहाडे तक लैके आवांगे, पहुंचावांगे, तुहानू सही खबर देवांगे जो इस धरने विच चलदा पिया है।